नमस्कार दोस्तों, टेकवी में आपका स्वागत है। आज मेरे साथ है पैनासोनिक का बूम बीट्स। आइए हम इसे अनबॉक्स करते हैं और इसका साउंड टेस्ट करेंगे। चलिए दोस्तों, ये जो है पैनासोनिक का बूम बीट्स पावरफुल बीटी स्पीकर्स है। ऑक्स, यूएसबी, बीटी 12 वाट RMS के साथ में है। इसका पैकेजिंग तो इन्होंने बहुत ही शानदार दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर स्पेसिफिकेशन कुछ लिखे हुए हैं कि आउटपुट पावर जो है वो 6 वाट इंटू 2 RMS है। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स जो है 50 हर्ट्ज़ की है, 50 हर्ट्ज़ टू 20 किलो हर्ट्ज़ तक की है। स्पीकर जो दिया हुआ है 1.75 इंच का दिया हुआ है। इनपुट वोल्टेज जो है वो 5 वोल्ट का है, 1 एम्पियर। बैटरी चार्जिंग टाइम जो है वो 4 आवर्स है। इनपुट सोर्स जो है वो 500 टू 600 MB के है। कलर जो है ब्लैक पेपर प्लेट है। इसके जो फीचर्स में जो है वो दिया हुआ है कि यदि चार्जिंग करेंगे हम तो ये येलो दिखेगा, देन ऑक्स मोड पे रहेगा तब ग्रीन लाइट दिखेगा, USB मोड पे रेड लाइट दिखेगा, डेकोरेटिव जो है यहाँ पे ब्लू लाइट दिया हुआ है। चलिए अब हम इसे ओपन करते हैं। मैंने इसे जो है लोकल मार्केट से परचेस करा था। वैसे इसकी जो प्राइसिंग है वो 4990 रुपीज़ की है, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो इसे जो है वो ऑफ़र में परचेस करा था 1500 में। तो आप ये आइए अब हम इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि इसका कैसा क्वालिटी है, फीचर्स है। आइए हम इसे ओपन करते हैं। वाओ, आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा दिया हुआ है। तो इसे हम थोड़ा ऐसा टर्न कर देते हैं। इसके अंदर क्या निकला है, ये पैनासोनिक का बूम बीट स्पीकर निकला है। इसे हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि इनपुट और उसका मोड का बटन दिया हुआ है। यहाँ पर जो है प्ले और स्टॉप करने का जो बटन है वो है। यहाँ पे ये वॉल्यूम के बटन है, माइनस वॉल्यूम, प्लस वॉल्यूम। और यहाँ पे जो हमने फीचर्स में देखा था लाइट का, यहाँ पर वो ऑप्शन दिया हुआ है। और इसको हम यदि पीछे की साइड करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर तो एक USB का भी ऑप्शन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। देन यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है आप चार्जिंग करना हो DC केबल, जो मोबाइल का नॉर्मल चार्जर आता है उससे ये चार्ज हो जाएगा। यहाँ पे पावर ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है, ये ऑक्स केबल का दिया हुआ है। आप मोबाइल से भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं ऑक्स केबल के थ्रू। तो ये तो हुआ पैनासोनिक का बूम बीट। अब हम इसके अंदर बॉक्स में देखते हैं कि और क्या है। हम इसे साइड में रख देते हैं। इसके साथ में कुछ गाइडलाइंस दिया हुआ है, जो कि इसमें भी सेम चीज़ें दी हुई है जो मैंने आपको अभी बताया है। इसे भी हम साइड में रख देते हैं। इसके अलावा यहाँ पर कुछ अंदर है, वो भी हम देख लेते हैं ओपन करके। ओके, इसके अंदर आप देख सकते हैं कि 2 केबल्स है। एक जो है वो USB केबल है और एक जो है ऑक्स केबल है। दोनों बहुत ही यूज़फुल है। ये केबल जो है हम वो चार्जिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये पोर्ट हमें अंदर वहाँ पे लगाना पड़ेगा चार्ज करते समय। तो हम इसे भी साइड में रख देते हैं इसके अंदर। अब हम इसका ऑन करते हैं। यहाँ पे जो बटन दिया गया था, यहाँ से हम इसे ऑन करेंगे। अब यहाँ से हम इसे ऑन करेंगे। यहाँ पे जो बटन दिया हुआ, देख सकते हैं कि अंदर लाइट चालू हुई है। जो इसके अंदर फीचर्स में दिया गया था, ये लाइट चालू हो गई है। जो फीचर्स में जो बोला गया था कि डेकोरेटिव लाइट जो है वो ये लाइट है, ठीक है। अब जो हम इसको यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ब्लू लाइट चालू हो गई है, जो कि इन्होंने यहाँ पर मेंशन करा था। अब हम इसे पेयर करेंगे। पेयर करने के लिए हमें मोबाइल की ज़रूरत रहेगी। सो आइए मैं मोबाइल से ओपन करते हैं, देन इसे पेयर करेंगे। मोबाइल के अंदर हमें यहाँ पर जो है ब्लूटूथ ओपन करना पड़ेगा। ब्लूटूथ ओपन करते से यहाँ पर
हमें ओपन करेंगे तो ये कुछ इस तरह सर्च करेगा। साइमल्टेनियसली हमें यहाँ पे भी एक बार बटन दबाना है ताकि हम चेक कर सके कि हमारा जो है कनेक्ट हो रहा है कि नहीं। आई थिंक अब ये कनेक्ट हमें यहाँ से क्लिक करना पड़ेगा। अभी जो है ये कनेक्ट हो रहा है। यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब जो है हम चलते हैं सॉन्ग की तरफ और हम रॉयल्टी फ्री जो है कॉपीराइट फ्री सॉन्ग बजाएंगे। प्ले करके चेक करेंगे इसका जो साउंड है। यहाँ से बटन दबाना पड़ेगा ताकि इसका साउंड बढ़े। आप इसका बीट भी देख सकते हैं, इसका बीट क्वालिटी कितना बढ़िया है। दूसरा साउंड प्ले करते हैं। यहाँ से जो है साउंड ऊपर नीचे कर सकते हैं हम, और भी साउंड जो है बड़ा हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा इसका जो साउंड क्वालिटी था बहुत ही बढ़िया है, बीट जो है अच्छी है। कंपेरेटिवली आप यदि दूसरे इससे देखेंगे तो ये लो कॉस्ट में आपको अच्छा साउंड दे रहा है। आपको यदि ये प्रोडक्ट पसंद आया होगा तो आप बिल्कुल परचेस करिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों, क्योंकि आप यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो ही आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलेगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो दोस्तों ये था पैनासोनिक का बूम बीट। इसका साउंड आपने देख ही लिया है दोस्तों कि कैसा है। आप इसे बहुत ही हैंडी है, छोटा सा प्रोडक्ट है, चार घंटे की इसकी जो पावर बैकअप है, आप इजीली कैरी कर सकते हैं। पैनासोनिक एक ट्रस्टेड ब्रांड है, आप इस पे परचेस कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। थैंक यू।